आई सिरुनावा आसिय बोलाई प्रणाम करावा। वहां पर प्रणाम किए। आशीष दिन सखी हरसानी तो विश्वामित्र मिले पुनियाई। महर्षि परशुराम के चरणों में विदेह राज जनक का प्रणाम। कंटक राज्य करो, प्रणाम कराओ। हे महामुनि, यह हमारी पुत्री सीता आपके आशीर्वाद चाहती है। दूर रहे तुझसे सदा द्वेष भाव और राग, शोक न व्यापे जगत में होवे अटल सुहाग। ओम तो राम लखन दशरथ के ढोटा दीनीय शीस देखी भल जोटा। बहुरी बिलो की विदेशनो कहू का है अति धीर। पूछत जानिय जान जिमी व्याप कोप शरीर। ऐ जनक, कहो क्या कारण है? यह भारी भीड़ भाड़ कैसी? ये अभी शोर सा कैसा था? पीरों में छेड़छाड़ कैसे? हे मुनीश्वर, बचपन में हमारी पुत्री सीता ने एक खेल खेल में ही धनुष उठा लिया। तभी मैंने उसको देख करके यह प्रण किया कि जो इस शिव के धनुष को उठा करके प्रशंसा चढ़ा करके और तोड़ देगा, उसी के साथ सीता का विवाह होगा। सो वह दिन आज आ गया है। शंकर, मेरे आराध प्रभु के धनुष का यह हाल। अरे, इसे तो मां पार्वती बासुकी नाग की केचुली पे संभाल कर रखा करती थी। इसकी यह दुर्दशा साक्षात मेरे महादेव का अपमान है। रे मूर्खनाथ, अब ये बदला, ये धनुआ किसने तोड़ा है? भाई स्वयंवर में आके सीता से नाता छोड़ा है। जल्दी उसकी सूरत बदला, वरना सब चौपट कर डालूंगा। है जितना राज्य तेरा पुतली पर उलट कर डालूंगा। आतीर सिरोरे वचन कटोरा कहा जल तो सभय बिलो के लोग सभा जान जान की भीड़। हृदय नार सुविषाद कछु बोले श्री रघुवीर। अच्छा हुआ नाथ संबोधन वंजनिहारा। कोई को एक दास तुम्हारा। धनुष को तोड़ने वाला आपका कोई एक दासी होगा क्या? आप मुझसे क्यों नहीं कहते? सेवक सो जो करे सेवकाई, अरि करनी करी करी लड़ाई। सेवक वह है जो सेवा का कार्य करे, जो शत्रु का कार्य करे उससे तो लड़ाई ही करनी चाहिए। सुनो राम जैसी उधन तोरा, सहस भाव सब सोरी कुमोरा। हे राम सुनो, जिसने भी यह धनुष तोड़ा है वो सहस्त्र भाव की तरह मेरा शत्रु है। तो भी लगाऊ बिहाई समाजा, न तुम्हारे जई है सब राजा। जिसने भी यह कृत्य किया है वो समाज छोड़कर किनारे आ जाए, नहीं तो व्यर्थ में सारे राजा मारे जाएंगे। सुनी मुनि बचना लखन मुस्काने, बोले पर सुधर ही अपमाने। बहुधनु ही तोरी लरिकाई,
कबहु नयस ऋषिकीन गोसाई। हे गोसाई, बचपन में तो मैंने बहुत सारे ऐसे धनुष तोड़े हैं, तब तो इतना क्रोध किसी ने नहीं किया। इसी धनुष पर आपको इतनी ममता क्यों आ रही है? रे नृपबालक काल बसा बोलत तोई न संहार। धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार। अरे राजा के पुत्र, काल के वशीभूत होकर तुझे बोलने में कुछ होश नहीं? अरे विश्व भर में विख्यात शिव जी का यह धनुष क्या धनु ही के समान है? लखन कहा है सिंह मेरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। हे देव, आपको जानने में धनुष और धनुष के बीच फर्क दिखता होगा। हम तो क्षत्रिय हैं, धनुष बाण से खेलना तो हमारा नित्य कर्म है। हमारे लिए तो सब धनुष एक समान है। और वैसे भी श्री रामचंद्र जी ने अपने नवीनी के धोखे से देखा था और उसे छूते से ही टूट गया था। इसमें श्री रामचंद्र जी का कोई दोष नहीं, आप व्यर्थ ही क्रोध करते हैं। बोले चितई परस की ओरा, रेसट सुने उस भाव न मारा। अरे मूर्ख, क्या तूने मेरा स्वभाव नहीं सुना? बालक बोली बताऊं नहीं तो ही केवल मुनि जन जाने ही मोही। मैं तुझे बालक समझकर नहीं मानता। अरे क्या तू मुझे मीरा मुनि जानता है? बाल ब्रह्मचारी यति को ही विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। मैं बाल ब्रह्मचारी और अत्यंत ही क्रोधी हूँ। क्षत्रिय कुल का द्रोही तो विश्व भर में विख्यात हूँ। भुजबल भूमि भूप बिनु किन्नी, विपुल बार मही देवन दीनी। मैंने अपने भुजाओं के बल से कई बार पृथ्वी को, राजाओं को भेद कर डाला और ब्राह्मणों को दे डाला। सहस बाहु भुज छेद निहारा, परसु बिलोक महीप कुमारा। सहस्त्र बाहों की भुजाओं को काटने वाले मेरे इस फरसे को देख। मातु पिता ही जनि सोच बसा, करसी महिष किशोर। गर्भन के अर्भक दलना, परसु मोर यति घोर। हे राजा के पुत्र, अपने माता पिता को सोचने के वशीभूत न कर। यह जो मेरा फरसा है यह बड़ा भयावह है। यह स्त्री के गर्भ में पड़े बच्चे का भी नाश करने वाला है। कंकार से तो बिहसी लखन बोले मृदुवानी, आहो मुनीस महाबत मानी। हे मुनीश्वर, आप अपने आप को बहुत बड़े योद्धा समझते हैं और मुझे बात बात पर फंसा दिखाते हैं तो लगता है मानो कोई बालक फूंक से पहाड़ उड़ाने की चेष्टा कर रहा हो। लेकिन यहाँ कुम्हार बतिया को नाही, जेकर जनी देखी मरी जाए। यहाँ कोई कोहरे की बतिया नहीं है जो तर्जनी उंगली देखते ही मुरझा जाएगी। और देखी कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। आपके धनुष बाण और कुठार को ही देखते हुए मैंने कुछ अभिमान से कहा है। विभूषित समझी जने रूपिलो की, अजो कछु कहु सहौरी सिरो। मैं आपको भगवंती और जनेऊधारी ब्राह्मण समझकर आपने जो कुछ भी कहा है मैंने अपना क्रोध रोककर सब कुछ सह लिया, क्योंकि देवता, ब्राह्मण, गौ और भगवान के भक्त को हमारे कुल में मारना वीरता नहीं कहला, क्योंकि इनको मारने से भी पाप लगता है और हार जाने पर अपकीर्ति होती है। इसीलिए हे प्रभु, आप मुझे मार भी दे तभी भी मैं आपके चरण ही पकड़ूं। कोटि कुलिस सम बचन तुम्हारा, अव्यर्थ धरहु धनु बाण कुठारा। आपके एक एक वजन मुझे हजारों करोड़ों वज्र के समान लगते हैं। आपने व्यर्थ में ही धनुष बाण और कुठार धारण किया। जो बिलों की अनुचित कहूँ क्षमहु महामुनि धीर, सुनि सरोस भृगुवंश मणि बोले गिरा गंभीर। आपके धनुष बाण और कुठार को देखते हुए मैंने कुछ अनुचित वचन कह डाला हो तो हे महामुनि मुझे क्षमा कीजिएगा। कौशिक सुनहु मंद यह बालक,
कुटिल काल बस निज कुल घाल हे विश्वामित्र सुनो, यह बालक काल के वशीभूत होकर अपने कुल का घातक बन रहा है। भानुवंशरा के सकलंकु निपट निरंकुश अभुदय शंकु। या सूर्यवंश रूपी पूर्ण चंद्रमा का कांत है, या उदंड मूर्ख और बाहु निडर है। काल केवल हो ही चलमाही कहो उपकार को। मैं पुकार कर कह देता हूँ, यह बालक क्षण मात्र में काल का ग्रास बन जाएगा, फिर कोई मेरा दोष न दे। तुम हट कहूँ जो चाहूँ उबारा, तो कई प्रताप बल रोष हमारा। यदि तुम इसे बचाना चाहते हो तो इसे मेरा बल और प्रताप बतलाकर मुहा कर दो। लखन कहु मुनि सूझे से तुम्हारा, और तुम ही अछत को बर न पारा। हे मुनि, आपका जस आपके अलावा और कौन कह सकता है? आप अपने ही मुख से अपनी करनी बार बार अनेक प्रकार से करें। अगर तब भी संतोष ना हुआ हो तो कुछ और भी कह दीजिए, लेकिन अपने मन में असनी दुख मत सही। नहीं संत वीर व्रती तुम धीर शोभा, अगारी देत न पावहु शोभा। हे वीर व्रत धारण करने वाले वीर, आपको गारी शोभा नहीं देता, क्योंकि सूर समर करनी करही, कही न जना वही आप। अविद्यमान रन पाय रिपु, कायर कथई प्रताप। जो सूरवीर होता है वह युद्ध में अपनी करने दिखाता है, ऐसे कहकर जनाता नहीं। युद्ध में शत्रु को देखकर कायरी अपने प्रताप का डंका बजाया करता है। तुम तो कालू हाँ कुजनु लावा, बार बार मोहि लागी बुलावा। तो मानो काल को हाथ लगा लगा कर बुलाते हैं मुझे मारने के लिए। सुनत लखन के वचन कठोरा, परस सुधारी धरे। अरे महाराज जय दी लड़का बा, जय दी। अब जनि दे दोष मोहि लोगु, कटुवादी बाल। आप मेरा कोई दोष न दे, यह कड़वा बोलने वाला बालक बढ़े जाने योग्य है। नहीं तो बात सही बना, और कोनो दोष नहीं है महाराज, ये छोट बच्चा बड़ा कीट बा। कौशिक कहा क्षमीय अपराधु, बाल दोष गुण गण साधु। हे मुनि, बालक के नादानी माता पिता और गुरु क्रोध नहीं करते, बल्कि उसका आनंद लेते हैं। खर कुठार, लेकिन खर कुठार में अकरन को ही, आयागे अपराधी गुरुद्रोही। मेरे हाथ में यह तीखी कुठार और यह गुरुद्रोही मेरे सामने खड़ा होकर मुझे डराता है। उत्तर देत छोड़ऊ बिनु मारे, केवल कौशिक सील। उत्तर दे रहा है और मैं इसे बिना मारे छोड़ रहा हूँ, तो हे विश्वामित्र यह तुम्हारा प्रेम नहीं। न त यही काटी कुठार कठोरे, गुरहि उरिन होते श्रम थोरे। नहीं तो इसी कुठार से काट कर अभी 6 मात्र में तनी परिश्रम में ही इसे गुरु से उड़ी कर देता। गाधी सुन कह हृदय हसी, मुनि हरिय सूझ। अयमय खाणन ऊखमय, अजहुन बूझय बूझ। अभी मुनीश्वर को हरा ही हरा दिखाई दे रहा है। इतना के बाद भी जो है अभी ये पहचान नहीं पाए। तो कहे लखन मुनि सीलो तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। हे मुनि, आपके सील को कौन नहीं जानता? यह तो पूरे संसार में प्रसिद्ध है कि एक कर्तव्य कुमार के दोस्त पर लाखों क्षत्रियों का संहार कैसे किया, पिता का ऋण कैसे चुकाया, माता का गला किस स्पर्श से कैसे काटा। सुनाइए सुनाइए अपने महान कार्यों की पूर्ण कथा।
माता पिता ही उरी न भयनी के, आ गुरु ऋण रहा सोच बड़ जी के। माता और पिता के ऋण से तो आप मुक्त हो, गुरु ऋण मिला। किसी का आपके मन में बहुत बड़ा सोच वह आप मेरे माथे से काटना चाहते हैं। बहुत दिन हो गया, उसका ब्याज भी बढ़ गया। चाहिए और किसी हिसाब वाले को बुला लो, मैं तुरंत अपनी थैली तोड़कर सब कुछ दे देता हूँ। सुनि कटु वचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सुधारा। महाराज जय भृगुवर परसु देखा मोही, अभी प्रविचारी बचौने। हे भृगुश्रेष्ठ, आप मुझे फरसा दिखाते हैं और मैं आपको ब्राह्मण समझकर बचाता हूँ। मिले न कबहु सुभद्रन गारे, द्विज देवता घर ही के बारे। लगता है आपको कभी सूत होता नहीं मिले। ब्राह्मण तो के ही बड़े होते हैं। अनुचित कई सब लोग पुकारे, रघुपत सैन लखन निवारे। अरे ऐसा नहीं कहना चाहिए बाबू। लखन उतर आहुति सरिसा, भृगुवर को पत्रिसान। बढ़त देखी जल सम बचना, बोले रघुकुल भाई। नाथ के हुदा लक पर छोहू, सूध दूध मुख करियन कोहू। ईश्वर, बालक पे क्रोध मत कीजिए, इस दुधमुहे बच्चे को क्षमा कीजिए। बल जो पै प्रभु भावक चूजाना, तो की बराबरी करत आना। अगर ये आपके प्रताप को जानता तो ये आपकी बराबरी कभी नहीं करता। जो लड़का कछुआ जिगर करही, तो गुरु पितुमा तू मोद मन भरही। अगर बालक कुछ चपलता कर देता है तो गुरु माता पिता आनंद से भर जाते हैं। करिए कृपा शिशु सेवक जानी, मसमीशील धीर मुनि ज्ञानी। हे मुनीश्वर, आप धीर और ज्ञानी मुनि हैं, इसे अपना तिलक जानकर क्षमा कीजिए। राम बचन सुन कछु कजुराने, कोई कछु लखन बहुरी मुस्काने। तो हसत देख नग सिख रिस व्यापी, राम तोर भ्राता बड़ पापी। अरे राम, तेरा यह भाई बड़ा ही पापी है। गौर शरीर श्याम मन माही, काल कूट मुख पय मुख नाही। ये शरीर से तो गोरा, परंतु हृदय का बड़ा ही काला है। अरे ये विषमुआ है, दूध मुहा नहीं। सहज पेड़ अनुहरइन तोही, नीच मीच सम देखन मोही। यह स्वभाव से ही तेरा है, यह नीच तेरा अनुसरण नहीं करता, यह मुझे अपने काल के समान नहीं देखता। तो लखन कहे हसी सुनहु मुनि, क्रोध पाप कर मूल। आजे ही बस जन आलू कर करही, चरही विश्व प्रतिकूल। हे मुनि, क्रोध ही पाप का मूल है, जिसके वश में आकर मनुष्य अनुचित कर्म करता है और सबका अहित चाहता है। मैं तुम्हार अनुचर मुनि राया, अपरिहरि कोप करिय बदाया। मैं आपका दास हूँ, क्रोध त्याग कर मुझ पर दया कीजिए। टूट चाप नहीं जुरा ही रिसाने, बैठिए होली पाँव पिराने। टूटा हुआ धनुष क्रोध करने से जुड़ नहीं जाएगा। खड़े खड़े आपके पैर भी दर्द कर रहे होंगे, कृपया बैठ जाइए। जयति प्रिय तो करिय उपाई, अजोरऊ को बड़ गुनी बुलाई। अगर आपको धनुष इतना ही प्रिय है तो जाइए और किसी कारीगर को बुलाकर धनुष को जुड़वा लीजिए।
बोल जाओ तो बोलत लख नहीं जनक डराही, नष्ट कराऊं अनुचित फल नाही। यो का जन्म आगिए वो करता है। हर थर का पई पूर्ण नारी, छोट कुमार कोट बड़ भारी। देखे ना छोट बानी। खाली ते खाई में छोड़ तो भृगुपति सुनी सुनी निर्भय बानी, रिसतन जरई होई बलहानी। बोले रामई देहिन होरा, बचाई बिचारी बंध लग तोरा। ए राम, अब तक मैं इसे मेरा छोटा भाई समझकर छोड़ रहा था। मन मलिन तन सुंदर कैसे, विष रस भरा कनक घट जैसे। इसका शरीर सुंदर परंतु हृदय ही बड़ा काला है, जिससे रस के घड़े से भरा विष हो। सुनी लक्ष्मण बिहसे बहुरी, नयन तरे रे राम। गुरु समीप गौने सकुची परिहरि पानी। मना कर देंगे तो अति विनीत मृदु शीतल पानी। बोले राम जोरी जुग पानी। आप स्वभाव से ध्यान रखते हैं, बालक की बातों पर ध्यान मत दीजिए। क्योंकि परई बालक मेरी तू चल जा, कुछ अलग हो जाई। नहीं संत विदु सही काऊ। आप तो जानते ही हैं बर्रे और बालक का स्वभाव एक ही होता है, संत इन्हें कभी दोष नहीं देते। तेहि नाही कछु काज बिगारा, तेरा मैं नाथ तुम्हारा। हे नाथ, फिर इसने तो आपका कोई काम भी नहीं बिगाड़ा है, आपका अपराधी तो मैं। कृपा कोप बध बधव गोसाई, तुमो पर करिय दास की नाई। हे मुनीश्वर, आपको जो करना है वो मुझ पर करिए, एक सेवक की बात। कहिय बेगी जेहि विधि ऋषि जाई, मुनि नायक सोई करऊं पाई। हे मुनीश्वर, किस प्रकार से आपका दुख जाएगा, आपको जो उचित लगे मुझे मुझ पर करिए। तो कह मुनि राम जाय ऋषि कैसे, अजहु अनुज तव चितयन ऐसे। हे राम, मेरा क्रोध कैसे जाए, अब भी तेरा भाई मुझे तेरा ही देख रहा है। यही के कंठ कुठारन दीन्हा, तो मैं काह को। अरे इसके गले पर मैंने कुठार न चलाई, तो मैंने जगत में क्रोध कर किया ही क्या। गर्भ स्रवही अवनि प्रवनी, सुनि कुठार गति घोर। परसु अछत देखूं जियत बैरी भूप किशोर। जिस कठोर कुठार की करनी को सुन करके राक्षसों के स्त्रियों के गर्भ गिर जाया करते हैं, ऐसे कुठार के होते हुए मैं इस राजपुत्र को जीवित देख रहा हूँ। पहन हाथ दहरिस छाती, भा कुठार कुंठित हाथ चलता नहीं, क्रोध से छाती चल जाती है। हाय, राजाओं की घातक के कुठार भी कुटित हो गई है। भय उबाम विधि फिरऊ सुभावु, मोरे हृदय कृपाय स्पष्टाऊ। आज विधाता विपरीत हो गए हैं, वरना मेरे हृदय में कभी दया कैसी। जी बाऊ कृपा मूरति अनुकूला, अब बोलत वचन झरत जन फूला। आपकी कृपा रूपी वायु आपके मूर्ति के अनुकूल है। आप बोलते हैं तो लगता है मानो फूल झर रहे हैं। व्यंग कर रहे हैं लखनलाल जी। जो पय कृपा जरहि मुनि गाता, क्रोध भये तनु राख विधाता। यदि कृपा करने से शरीर जला जा रहा है तो क्रोध करने से शरीर की रक्षा विधाता ही करेंगे। देखु जनक हठी बालक ये हूँ, किन्न चाहत जर जम। जनाब देख, यह बालक हट करके यमपुर में निवास करना चाहता है। बेगी करऊ किने आखिन ओठा, देखत छोट खोट निपढ़ोटा। अगर तू इसे बचाना चाहता है तो इसे जल्दी से मेरे आंखों के सामने से हो जाकर। अरे ये देखने में छोटा है परंतु बड़ा ही खोटा है। से
लखन कहा मन माही मुझे आँख कतहु को नाही। हे मुनि, आप अपने आंखें बंद कर लीजिए, मैं आपको दिखाई नहीं दूंगा। परशुराम तब राम प्रति बोले उरेति क्रोध शंभु सरासन तोड़ सका करसी हमार प्रमोद। अरे दुष्ट! सीधे धनुष को तोड़ डाला और उल्टा हमको क्या सिखलाता है? बंधु कहीं कटु सम्मत तोरे तू छल विनय करस कर जोड़े। तेरा भाई तेरे ही सम्मति से मुझे काला बचर कहता है और तू हाथ जोड़कर विनय करता है। करि परतोष मोर संग्रामा नाही तो छाड़ कहा उबरामा। या तो युद्ध में मुझे संतोष कर वरना राम कहवाना छोड़ दे। छल तज करई समर सिंह द्रोही बंधु सहित न मारो तो ही। ये सिद्धोही छल छोड़कर मेरे साथ युद्ध कर वरना भाई सहित तुझे यही मार डालूंगा। भृगुपति पकहि कुठार उठाए मन मुस्काई राम सिरनाए। पुनः लखन कर हम पर रोसू कतहु सुधाई ऊते बड़ दोसू। दोष लक्ष्मण का और क्रोध मुझ पर, कहीं कहीं टेढ़ेपन का भी बहुत दोष होता है, जैसे चंद्रमा को राहु भी नहीं समझता। राम कहू ऋषि तजिया मुनीसा कर कुठार आगे यह सीसा। हे मुनीश्वर, आप अपने क्रोध को त्याग कीजिए। आपके हाथ में कुठार है और मेरा यह शीश आपके सामने है। प्रभु सेवा कहीं समरु कसा तजहु भी प्रवर रोस। हे सुबिलो के कैसी कछू बालक है नहीं दोष। हे मुनीश्वर, आपको जो करना है वो मुझ पर करिए, बालक का कोई दोष नहीं। नाम जानी पै तुम ही न चीन्हा वंश सुभाय उतरते दीन्हा। हे मुनीश्वर, ये आपको पहचानता, आपका नाम तो जानता था पर आपको पहचान नहीं सका। जो तुम अवते मुनि की नानी पदरज सिर शिशु धरते गोसानी। हे मुनीश्वर, अगर आप मुनि के वेश में आते तो आपके चरण रज को ये अपने माथे से लगा देता। क्षमहु चूकया न जानत केरी चई अभी प्रभु कृपा घनेरी। अनजाने की भूल को क्षमा कीजिए। हम ही तुम ही सरबरी कसिना था कहूँ न कहाँ चरण कहवा था। आपकी और हमारी कैसी बराबरी, कहाँ आपका चरण और मेरा मस्तक। थोड़ी देर राम बाल लघु नाम हमारा भगवान की आरती में सहित बड़ नाम तुहारा। कहाँ मेरा छोटा सा नाम राम और कहाँ आपका प्रभु सहित बड़ा नाम प्रभु राम। केवल एक गुण धनुष हमारे नौ गुण परम पुनीत तुम्हारे। भगवान ने हमें सिर्फ एक ही गुण दिया है, धनु विद्या, और आपके पवन पवित्र 9 गुण है। सब प्रकार हम तुम सनहारे क्षमहु भी प्रय अपराध हमारे। हम हर प्रकार से आपसे हारे हुए हैं, हमारे दोस्त को क्षमा करिए। बार बार मुनि विप्रवरा कहा राम सन राम बोले भृगुपत सरसासी तुहु बंधु समवामा। तू भी अपने भाई के समान टेढ़ा ही है। निपटाई दिखकर जाने ही मोही मैं जैसे विप्र सुना तो ही। तू मुझे नीला मुनि जानता है? अरे मैं कैसा ब्राह्मण हूँ तुझे सुनाता हूँ। जहाँ पछुआ से आहुत जानू कोप मेरे यति घोर कृषाणु। मेरे धनुष को स्त्रिया, मेरे बालों को आहुति और मेरे क्रोध को अत्यंत भयानक आदमी जान। समिधि सेन चतुरंग सुहाई महामहिप भय पशुआई। चतुरंगिनी सेनाएं जिसकी संविधाएं हैं वहाँ बड़े बड़े राजा आकर के बन के बसे हुए हैं। मोर प्रभाव विदित नहीं तोरे बोले सीधे विप्र के भोरे। तुझे मेरा प्रभाव मालूम नहीं, इसलिए तू ब्राह्मण के धोखे में मेरा निरादर करके बोल रहा है। यही परस काट बल दीने समर यज्ञ जप कोटि किन्हे। इसी फरसे से काट काट कर मैंने राजाओं की बलि दी है। ऐसे करोड़ों यज्ञ मैंने किए हैं। धंजय चाप दाप बड़बाड़ा यह मति मनु जीत न बैठाड़ा। शिव जी के धनुष को तोड़ डाला तो तेरा अहंकार इतना पड़ गया मानव संसार जीत कर खड़ा हो। राम कहा मुनि कहूँ बिचारी ऋषियति बड़ी लघु चूक हमारी। हे मुनीश्वर, ऋषियति बड़ी लघु चूक हमारी। हे मुनीश्वर,
हमारा दोस्त बहुत छोटा है और आपका क्रोध बहुत बड़ा है। स्वतः ही टूट पिनाक पुराना, मैं के ये तू करो अभिमान। पुराना धनुष था, छूते ही टूट गया, मैं किस कारण इस पे अभिमान करूं? जाओ हम निगरहि विप्रवदी, सत्य सुनहु भृगुनाथ। तो यस को जग सुभट जही, भय बसना वही माथ। हे भृगुनाथ, अगर हम आपको ब्राह्मण कह के निरादर करते हैं तो यह सत्य सुनिए, फिर हम युद्ध में किस योद्धा के सामने डर के मारे अपना मस्तक मारे। देव दरुज भूपति भट नाना, समबल अधिक हो बलवाना। देव, देवता, राक्षस, कोई भी योद्धा अगर हमसे बल में बलवान हो या हमारे बराबर हो, अगर हमें युद्ध के लिए ललकारेंगे तो हम अवश्य उससे युद्ध करेंगे। क्षत्रिय धनुष समर सकाना, कुल कलंक ते पावर जाना। क्षत्रिय कुल में जन्म लेकर जो युद्ध से डर गया, उस नीच ने अपने कुल पर कलंक लगा दिया। विप्र वंश के यश प्रभुताई, अभय होई जो तुम्हें डेराई। सुनी तो राम, सुनी मृदु गूढ़ बचन, रघुपति के उधरे बदल पर सुधर्म के। राम रमापति कर धन ले, पंखवा जे ना, पंखवा जे बिचवा। जय मोर संदेहु। हे राम, हे लक्ष्मीपति, इस धनुष का धारण करिए जिससे मेरा संदेह मिटे। एक चाप आप चल गए हो। फुल्लित गात रामचंद्र की जय। राम जी महाराज की जय। लाल की जय। विश्वामित्र मुनि की जय। जय रघुवंश मनज बल भानु, दहन दनुज कुल दहन कृषामो। हे रघुवंश के कमल रूपी वन के सूत्र, हे सबके खड़े वन को जला देने वाली अग्नि, आपकी जय हो, जय हो। विनयशील करुणा गुण सागर, जयति वचन रचनायति नागर। हे विनय, शील और करुणा के सागर और वचनों की रचना करने में अत्यंत ही चतुर, आपकी जय हो, जय हो। सेवक सुतद सुभग सबयंगा, जय शरीर छवि कोटि अनंगा। हे सेवक को सभी प्रकार से सुख देने वाले, अपने शरीर में करोड़ों कामदेवों को धारण करने वाले, आपकी जय हो, जय हो। करो का हमके एक प्रशंसा, जय महेश मन मानस हंसा। हे महादेव जी के मन रूपी मान सरोवर के हंस, मैं आपकी एक मुखी प्रशंसा करता हूँ, जय हो, जय हो। अनुचित बहुत कहे अज्ञाता, क्षमा क्षमा मंदिर दो भ्राता। मैंने आप दोनों भाई को बड़े अनुचित वचन कहे, हे क्षमा के मूर्ति दोनों भाई हमें क्षमा करें। कही जय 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 रघुकुल के तू, अभिगुपति गए बनहि तब हे तू। आपे सूर्यवंश रूपी राज्य के पताका रूपी श्री रामचंद्र जी, आपकी जय हो, जय हो, जय हो। रामचंद्र की जय। सीताराम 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 सीताराम। आप सभी लोग सीताराम जाने वाले हैं, आरती लेके और तब जाएंगे। हाँ, भगवान के इस चरणों में इस संवाद पे श्री त्रिगुणानंद मिश्र जी की तरफ से भगवान के चरणों में 1100 रुपया अर्पित है। भगवान उन्हें सदा सुखी रखे, अपने चरणों की भक्ति प्रदान करें। अमित शर्मा के तरफ से भगवान के चरणों में 101 रुपया अर्पित है। भगवान उन्हें धन धान्य से आगे बढ़ाए, अपने चरणों की भक्ति प्रदान करें। गौरी शंकर मिश्र जी की तरफ से भगवान के चरणों में 1500 रुपया अर्पित है। जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए। वो भगवान उन्हें अपने चरणों की भक्ति प्रदान करें, धन धान्य से आगे बढ़ाए।
छटंकी गुप्ता जी के तरफ से भगवान के चरणों में 101 रुपया अर्पित है। भगवान उन्हें सदा सुखी रखें, अपने चरणों की भक्ति प्रदान करें। हे जला हे राजा राम तेरी आरती गाऊं, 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 आरती गाऊं प्यारे तुमको मनाऊं, आरती गाऊं प्यारे तुमको मनाऊं, हे राजा राम तेरी आरती गाऊं, हे राजा राम तेरी आरती गाऊं, कनक सिंहासन राजत जोड़ी, कनक सिंहासन राजत जोड़े, दशरथ नंदन जनक किशोरी, दशरथ नंदन जनक किशोरी, चरणों में शीश नवाऊं, चरणों में शीश नवाऊं, हे राजा राम तेरी आरती गाऊं, हे राजा राम तेरी आरती गाऊं, पाप भाग शोभित जग जननी, पाप भाग शोभित जग जननी, विराजत है सुत जननी, विराजत है सुत नंदनी, कर दो तो सदा पधारो, कर दो तो सदा पधारो, हे राजा राम तेरी